ये देखिए गाइस, ये हमने इधर छोटा सा एक पॉन्ड टाइप सा बना दिया है, जिससे कि यहाँ पे अब ये पानी जाता रहेगा। पहले पानी आया तो फिर वो पहले इस वाले नाले होते हुए जाएगा, उधर तक गया था, फिर हमने इसको बंद कर दिया, फिर वो अगले में ऐसे जाते जाते वो आखिरी लेयर तक चला जाएगा पानी। इससे क्या है, जो सीड की जर्मिनेशन है ना, वो थोड़ी फास्ट हो जाएगी। देखिए अब जैसे ही आखिरी वाले में हो जाएगा, फूला हो जाएगा, तो हम इसे बंद कर देंगे और हमारा बीज जो है सही से ग्रो करेगा।